ये पैशन एक्स प्रो का हेड है और ये किस तरीके से काम करता है वो भी बताता हूँ। ये जो होता है टिक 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 की आवाज़ जो करता है इसे बोलते हैं रॉकर भाई। दो रॉकर लगे होते हैं, एक केम लगी होती है जिसके ऊपर टाइमिंग चेन सेट होती है। ये अपनी केम है, तो इसमें दो पार्ट हो गए, केम रॉकर। फिर इसके नीचे आ जाता है भाई वाल हेड के। जो हमारी गाड़ी एवरेज देती है ब्लैक हो जाते हैं, तो ये हेड के वाल ख़राब हो जाते हैं। जब आपकी गाड़ी ब्लैक धुआं देती है तो ये चेंज करना है। वाइट के देती है तो पिस्टन चेंज होता है, और ब्लैक धुएँ पे ये वाल चेंज होते हैं और एवरेज के लिए लगे होते हैं ये। और प्रेशर से गाड़ी यहीं से पेट्रोल आता है इनपुट, और ये प्लग की जगह रही, प्लग इसको आग देता है। जब भी हमारा पेट्रोल फूकता है, जब ये गाड़ी स्टार्ट होकर आगे चलती है। ये है हेड ब्लॉक, ठीक है भाई। इसी में केम रॉकर वाल सील ये लगा होता है। तो आप देख सकते हो ये हेड है ना, पता तो भाई इसलिए मैं आपको दिखा दिया पूरा प्रॉपर हेड।